एक आम खांसी का सिरप और बच्चों की चली गई जान। राजस्थान और मध्य प्रदेश की ये घटना हर पेरेंट्स के लिए चेतावनी है। सरकार ने कंपनी की 19 दवाइयां बैन कर दी, पर जांच में कोई गड़बड़ी नहीं मिली। तो फिर बच्चों की तबीयत बिगड़ी कैसे? क्या गलत दवाइयां दी गई? क्या ओवरडोज ने नुकसान किया? डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन कितना सुरक्षित है? और क्या होम्योपैथिक कफ सिरप जैसे कोएक्स एक बेहतर विकल्प हो सकता है? सरकार की एडवाइजरी क्या कहते हैं, डॉक्टर की राय क्या है, और पेरेंट्स को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये सब हम बताएंगे आने वाली वीडियो में। पूरा सच जानने के लिए जुड़े रहिए। डिटेल वीडियो बहुत जल्द आ रहा है। वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।